तो ये आज की वीडियो में अपने पास आ रखी है एक व्हीकल का जो बैक साइड है बहुत ज्यादा आवाज कर रहा है। ये आवाज इसलिए कर रहा है क्योंकि जो इसका शॉकर का बुश होता है वो कट चुका है मतलब उसके अंदर एक रबड़ की लेयर होती है वो घिस गई है। तो अभी इसका जो नट है उसको खोल लेते हैं, फिर मैं आपको दिखाता हूँ किस टाइप का होता है। तो भाई देख सकते हो आप, इसमें जो रबड़ की लेयर होती है पूरी खत्म हो चुकी है और जो इसके अंदर एक छोटा सा टुकड़ा होता है वो निकल चुका है। भाई ये देख सकते हो आप, जो ओरिजिनल होता है वो कुछ इस टाइप का होता है जो पूरा रबड़ से भरा हुआ होता है, उसमें बिल्कुल भी गैप नहीं होता है। तो फटाफट से इसको निकालते हैं और फटाफट से इसको चेंज करते हैं। तो भाई देख सकते हो आप कितना ज्यादा फर्क है इसके रबड़ में, ये पूरा का पूरा घिस चुका है। तो भाई फाइनली हमने इसका बुश जो है वो लगा दिया है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। थैंक यू।